All of you. Now today we will start the linear equalities. In a previous term, we have also studied the questions linear equations for two variable. Linear equation for two variable we have solved in a previous term. Now today we have solved the linear inequalities. What do you mean by the linear inequalities? In a mathematical expression, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to, these are the four signs lies in the any expression is called the linear inequalities. Like 3x plus 2y is greater than 4, yeah, x minus y is less than 2, x plus 2y is greater than equal to 7, x 3x plus 2y is less than equal to 4. These are all linear inequalities. This symbol is greater than, less than, greater than equal to, less than equal to. Clear hai? These are the symbols of inequalities. Clear? Which represent any mathematical relation which represent less than, greater than, less than equal to, greater than equal to. These are the four symbols which show that the linear inequalities. How can we solve the linear inequalities? Like the same we have studied in a previous term, linear equation. Clear? It means 3x plus 2y is greater than 4, x minus y is greater than equal to 2, x plus 2y is greater than equal to 7 means x plus 2y equal to 7 and x plus 2y is greater than 7. These are the two parts of this inequalities. Like the same, clear hai? 3x plus 2y is less than 4 and 3x plus 2y is less than 4 equal to 4. Clear? Now today we have solved these inequalities. Write down please. In exercise 4.2, question first, show that the solution set of the following inequalities by graphical method. Exercise 4.2, question number 1. First, s is greater than equal to 2, x is greater than equal to 2. We represent in a graph and show that the regions then these inequalities represent the two means x equal to 2 or x is greater than 2. Clear? This is the mixture of x is equal to 2 and x is greater than 2. We will represent x equal to 2 in a graph. Say that this is x, x dash, y, y dash, origin, here is plus 1, plus 2, plus 3, plus 4 and so on, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Clear? X equal to 2. What is x equal to 2? X equal to 2 is a line which parallel to y axis and passes through 2. Clear? X equal to 2. What is x equal to 2? X equal to 2 is a line which passes through 2 and parallel to y axis. Clear? Parallel to y axis. So x equal to 2, plus 2 is here, x equal to plus 2 is here. Theek hai na? This is a line which parallel to y axis and passes through 2. This is x equal to 2. Clear? X equal to 2. क्लियर? अब हमें रीजन फाइंड आउट करना है, x इज ग्रेटर देन 2. क्लियर है? ये वाला पोर्शन फिनिश हो गया. अब x इक्वल टू x इज ग्रेटर देन 2. क्लियर? यहाँ हम शो करेंगे ओरिजन. ओरिजन क्या है? ये रहा ओरिजन के कोऑर्डिनेट. क्लियर है? ओरिजन के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं? 0 0. अगर 0 0 इसके अंदर लगाएं तो देखिए x के प्लेस पर 0 इज ग्रेटर देन 2,
क्या ये कंडीशंस ट्रू है? नहीं. जीरो इज ग्रेटर देन टू, दैट इज फॉल्स. इट मीन्स है जो ओरिजन है, ओरिजिन डज नॉट लाइन इन दिस रीजन. ओरिजन कहाँ है? यहाँ. क्लियर है? इट मीन्स ये इसके अंदर लाइज नहीं करता, तो इसका रीजन आ गया आपका ये. क्लियर? वंस अगेन रिपीट. क्लियर है? दिस इनइक्वालिटीज कैन रिटर्न इन टू द टू पार्ट्स, x इक्वल टू टू, x इज ग्रेटर देन टू. x इक्वल टू टू इज अ लाइन विच पैरेलल टू y एक्सिस एंड पासिस थ्रू टू. क्लियर है? लाइक द सेम y इक्वल टू एनीथिंग, y इक्वल टू एनीथिंग इज अ लाइन विच पासिस थ्रू दिस पर्टिकुलर पॉइंट एंड पैरेलल टू x एक्सिस. क्लियर है? x इक्वल टू टू तो लाइन आपने रिप्रेजेंट कर दी. इसके बाद अब आपको रीजन फाइंड आउट करना है. रीजन फाइंड आउट करने के लिए x इज ग्रेटर देन टू. व्हाट इज x इज ग्रेटर देन टू? इसमें आप ओरिजिन के कोऑर्डिनेट को लाइज कीजिए. ओरिजिन के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं? जीरो जीरो. जीरो जीरो जब इसमें लाइज कराएंगे तो जीरो इज ग्रेटर देन टू. क्या ये कंडीशन ट्रू है? नहीं. इसका मतलब है ओरिजिन इस रीजन में नहीं आ रहा. तो ओरिजिन ये वाला हिस्सा है, इसका मतलब ओरिजिन इस रीजन में नहीं है, इसका मतलब ये रीजन अलग आ गया. इसके अलावा कोई भी पॉइंट आप ले सकते हैं, अगर आप वन भी लेना चाहें. क्लियर है? एक्स इक्वल टू वन, वन भी लेंगे तो वन इज ग्रेटर देन टू, दैट इज फॉल्स. तो इसका मतलब वन वन भी इसके रीजन के अंदर नहीं है. क्लियर? अगर x इक्वल टू थ्री यूज करना चाहे, x इक्वल टू थ्री तो थ्री इज ग्रेटर देन टू. कंडीशन सही है, x की वैल्यू थ्री यूज करें, थ्री इज ग्रेटर देन टू, तो थ्री रीजन के अंदर आना चाहिए क्योंकि ये कंडीशन ट्रू है. तो देखिए थ्री रीजन के अंदर आ रहा है नहीं आ रहा. क्लियर? तो इस तरह से हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे. तो ये आपका जो रीजन आएगा ये आएगा x इज ग्रेटर देन इक्वल टू टू. ये सारा जितना भी रीजन होगा. क्लियर? क्लियर? राइट डाउन प्लीज. नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी का सेकंड पार्ट. y इज लेस देन इक्वल टू माइनस सिक्स. क्लियर? सॉरी माइनस थ्री. इसको भी अपन को इसी तरह से रिप्रेजेंट करना है. y इज इक्वल टू माइनस थ्री और y इज लेस देन माइनस थ्री. दीज आर द टू पार्ट्स ऑफ दिस इक्वेशन. क्लियर है? फर्स्ट y इक्वल टू माइनस थ्री. वॉट इज y इक्वल टू माइनस थ्री? y इक्वल टू एनीथिंग इज अ लाइन विच पैरेलल टू x एक्सिस एंड पासिस थ्रू माइनस थ्री. क्लियर है? y इक्वल टू माइनस थ्री, तो y इक्वल टू माइनस थ्री कहां पे आएगा देखिए. क्लियर? ठीक. y इक्वल टू माइनस थ्री, देखिए y पर माइनस थ्री ये रहा. y इक्वल टू माइनस थ्री इज अ लाइन विच पैरेलल टू x एक्सिस. x एक्सिस ये है आपका, इसके पैरेलल होना चाहिए, इसके पैरेलल और इस पॉइंट से पास होना चाहिए. तो देखिए इस पॉइंट से ये पास हो रहा है या नहीं हो रहा. क्लियर है? माइनस थ्री, माइनस थ्री से पास हो रहा है. y के ऊपर माइनस थ्री, y के ऊपर माइनस थ्री ये रहा. क्लियर? ये पॉइंट है या नहीं? ठीक है, माइनस थ्री, y के ऊपर माइनस थ्री ये पॉइंट है, इससे पास होना चाहिए और पैरेलल टू x एक्सिस, x एक्सिस के पैरेलल जाना चाहिए. ये आपका है y इक्वल टू माइनस थ्री. एनी प्रॉब्लम? x इक्वल टू एनीथिंग इज अ लाइन विच पैरेलल टू y एक्सिस एंड y इक्वल टू एनीथिंग इज अ लाइन. क्लियर? कोई भी नंबर हो वो x एक्सिस के पैरेलल होगा. x इक्वल टू एनीथिंग y एक्सिस के पैरेलल, y इक्वल टू एनीथिंग इज अ लाइन विच पैरेलल टू x एक्सिस और पर्टिकुलर उस पॉइंट से पास होना चाहिए जो भी पॉइंट आपको दिया हुआ है. क्लियर है? अब ये वाला पोर्शन हो गया. अब आपको करना है इसको, रीजन को फाइंड आउट कर. रीजन का मतलब इसमें भी आप वही ओरिजन के कोऑर्डिनेट लगाइए. ओरिजन के कोऑर्डिनेट हैं जीरो जीरो. वाई के प्लेस पर जीरो अगर इसमें लगाएंगे, जीरो इज लेस देन माइनस थ्री. क्या ये कंडीशन सही है? वाई के प्लेस पर आपको क्या लगाना है? जीरो. तो जीरो हमने यूज़ किया, जीरो इज लेस देन माइनस थ्री.
क्या जीरो लेस है माइनस थ्री से? नहीं, जीरो लेस नहीं है माइनस थ्री से, क्लियर। इसका मतलब ओरिजिन इसके अंदर लाइज नहीं करेगा, ओरिजिन इसके अंदर लाइज नहीं करेगा। तो ये रीजन जो आएगा आपका लाइक दिस, क्लियर। और कोई पॉइंट ले सकते हो, माइनस टू ले सकते हो, ठीक है। माइनस टू अगर यूज करें तो देखिए माइनस टू इज लेस देन माइनस थ्री, क्लियर। वाई के प्लेस पर माइनस टू अगर यूज करते हैं, यहां हमने वाई के प्लेस पर जीरो यूज किया था, माइनस टू यूज करें तो माइनस टू इज लेस देन माइनस थ्री, ये ट्रू है फॉल्स है? बोलो फॉल्स है, ये भी फॉल्स है, क्लियर। इट मीन्स ओरिजन माइनस टू में भी लाइज नहीं कर रहा, माइनस टू ये है, इसका मतलब ये भी रीजन के अंदर लाइज नहीं है, इसका मतलब रीजन इससे डिस्टेंस है। इसी तरह माइनस फोर यूज करके देखें, वाई इक्वल टू माइनस फोर अगर यूज करते हैं तो माइनस फोर इज लेस देन माइनस थ्री, ये कंडीशन आपकी ट्रू है, इसका मतलब माइनस फोर रीजन के अंदर लाइज करेगा। तो ये देखिए माइनस फोर रीजन के अंदर आ रहा है, नहीं आ रहा, लाइक दिस, राइट डाउन प्लीज। तो ये आपका सॉल्यूशन सेट हो गया, ये जो भी आपका है वाई इज लेस देन इक्वल टू माइनस थ्री, ये आपका पूरा रीजन हो गया। चलिए नेक्स्ट, इसी का फोर्थ पार्ट क्वेश्चन था, फर्स्ट का थर्ड भी इसी में लाइज करेगा। नेक्स्ट 2x प्लस 3y इज लेस देन 6, इसको भी अपन दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। क्या है, एक इक्वेशन तो ये है 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 6, और दूसरा पोर्शन है 2x प्लस 3y इज लेस देन 6। ये बिल्कुल उसी तरह से हो गया जिस तरह से अपन ने फर्स्ट एक्सरसाइज 4.1 में इक्वेशन सॉल्व की थी, वही टेबल बनाएंगे हम लोग इसकी। तो देखिए 3y 6 माइनस 2x, ये ट्रांसफर हो गया, क्लियर। इट कैन बी रिटर्न एज 6 - 2x / 3। अब इसकी आपको ऑब्जर्वेशन टेबल बनानी है इसकी, उसी तरीके से जैसे अपन ने किया था पिछली एक्सरसाइज में, नाइन्थ में भी हम लोग यही एक्सरसाइज कर चुके हैं। x, y, x, y, वी आर गिविंग द वैल्यू ऑफ x इक्वल टू 0, यहाँ पर 0 यूज करेंगे, क्लियर है। तो देखिए x के प्लेस पर 0, तो y की वैल्यू क्या आएगी, 6 - 2 × 0 / 3, 6, 2 इंटू 0, 0, 0 में से 6 को माइनस करेंगे तो 6/3 दैट इज इक्वल टू y इक्वल टू 2, तो कोऑर्डिनेट आ गया 0 और 2, क्लियर। बोलिए फिर दोबारा देखिए, x के प्लेस पर अपन ने 0 यूज किया, तो 2 इंटू 0, 0, 6 में से 0 को माइनस किया 6, 6/3, 6 में से 0 को माइनस किया, क्लियर है, 6, 6 में से 3 से डिवाइड किया 2, तो ये आपका आ गया फर्स्ट। इसी तरह से और कोऑर्डिनेट फाइंड आउट कीजिए। नेक्स्ट, अब अगर मान लीजिए x के प्लेस पर 5 यूज करते हैं, क्लियर, x के प्लेस पर 5, अभी स्पेस नहीं अपने पास, मैं यहाँ कर रहा हूँ रफर। देखिए x के प्लेस पर 5, तो 5 वगैरह हम यूज करेंगे, तो देखिए y इक्वल टू 6 × 2, 5/3, तो 6, 5 × 2 = 10, एक मिनट, 0 यूज किया था ना, इसको आप नोट कीजिए, नेक्स्ट 0 यूज किया, नेक्स्ट वैल्यू यूज करेंगे 3, यहाँ देखिए y के प्लेस पर 3 यूज कीजिए, तो आइए y इक्वल टू 6 - 2 × 3 / 3,
आइए 6 माइनस 6 डिवाइडेड बाई 3, 0 अपॉन 3 इक्वल टू 0। नेक्स्ट वैल्यू क्या आई y के प्लेस पर, सॉरी x के प्लेस पर, x के प्लेस पर 3 यूज किया, देखिए x के प्लेस पर 3 यूज किया, 3 टू जा 6, 6 माइनस 6 0, 0 अपॉन एनी नंबर इज ऑलवेज 0, तो यहाँ पर 3 यूज किया, ये आ गया y की वैल्यू 0। अब मान लीजिए 6 यूज करते हैं, तो आइए x के प्लेस पर 6, 6 थ्री जा सॉरी 6 टू जा 12, 6 टू जा 12, 12 माइनस कीजिए 6 टू जा 12, 12 में से 6 माइनस करोगे माइनस का 6, माइनस के 6 को 3 से डिवाइड करोगे माइनस का 2, हियर इज 6 माइनस 2। इसी तरह अपन और कोई भी नंबर यूज कर सकते हैं, क्लियर। आइए नेक्स्ट मान लीजिए माइनस 3 यूज करते हैं, माइनस 3 क्लियर है, माइनस 3 तो माइनस से देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 3 टू जा 6, 6 और 6 12, 12 को 3 से डिवाइड करेंगे 4, ये आपकी टेबल आ गई, क्लियर। तो ये टेबल तो अपन ने 9th में भी किए हैं और अपन ने पिछली एक्सरसाइज 4.1 में भी किया था, इसको राइट डाउन कीजिए, फिर इसको ग्राफ पे प्लॉट करते हैं। राइट डाउन प्लीज, यस लिसन यू, फर्स्ट 0 2, एक्स इक्वल टू 0 और वाई पर 2, ये पॉइंट आ गया 0 2। नेक्स्ट 3 0 3 0, ये आ गया आपका 3 0। 6 माइनस 2, 6 के लिए इसको इंक्रीज करना पड़ेगा आपको, प्लस 5 प्लस 6, 6 माइनस 2 ये 6 आ गया और ये माइनस 2 आपका ये आ गया 6 माइनस 2, क्लियर ना, 6 माइनस 2 क्लियर। और नेक्स्ट आ रहा है माइनस 3 4, वाई के प्लेस पर माइनस 3 और एक्स के प्लेस पर, सॉरी एक्स के प्लेस पर माइनस 3 और वाई के प्लेस पर 4, आपका ये पॉइंट आ गया माइनस 3 4, क्लियर। अगेन रिपीट 0 2, ये आपका आ गया x पर 0 y पर 2, 3 0 x पर 3 y पर 0, 6 माइनस 2, 6 माइनस 2, माइनस 3 4, ये आपका आ गया x पर माइनस 3 और y पर 4, क्लियर। अब इस लाइन को आप स्केल से ज्वाइन कीजिए, ये जो आपकी लाइन आएगी ये लाइन है 2x प्लस 3y इक्वल टू 6, ये जो आपकी लाइन आई है ये लाइन है 2x प्लस 3y इक्वल टू 6, क्लियर है। पॉइंट ग्राफ पे पॉइंट प्लॉट करना था आपको, क्लियर है, पॉइंट प्लॉट किया, लाइन ज्वाइन किया, ये स्ट्रेट लाइन में होंगे और ये लाइन आ गई 2x प्लस 3y इक्वल टू 6। अब आपको रीजन फाइंड आउट करना है, क्या फाइंड आउट करना है, रीजन, रीजन के लिए देखिए कैसे करेंगे, ये आपकी इनइक्वलिटीज है, इस इनइक्वलिटीज में ओरिजिन के कोऑर्डिनेट लाइट कीजिए, ओरिजिन का कोऑर्डिनेट होता है 0 0, अगर इसमें अपन 0 0 यूज करें तो 2 इंटू 0 प्लस 3 इंटू 0 इज लेस देन 6, इज इट क्लियर। तो देखिए 2 इंटू 0 0, 0 प्लस 0 इज लेस देन 6, क्लियर है, और 0 प्लस 0 इज लेस देन 6, ये कंडीशन ट्रू है, बोलो क्लियर, ये कंडीशन ट्रू है, इट मीन्स ओरिजन लाइज करेगा इसके अंदर, ओरिजन लाइज करेगा इसके, क्योंकि 0 लेस है इससे 6 से, प्लस 6 से, इसका मतलब ये कंडीशन फुलफिल्ड है, इसका मतलब ओरिजन लाइज करेगा इसमें, तो ये आपकी लाइन है, ओरिजिन ये है, ये इसमें लाइज करेगा, इस मीन्स ये आपका रीजन आ गया, तो ये आपका रीजन आ गया इक्वेशन का 2x प्लस 3y लेस देन इक्वल टू 6, ये आपका चेक करने का टेक्निक हो गया, क्लियर। ज़्यादा इसमें लेबर नहीं है, फिर देख लीजिए
जो भी इनइक्वलिटीज है उसमें ओरिजिन के कोऑर्डिनेट लाइज कीजिए, ओरिजिन का कोऑर्डिनेट 0 0, तो 2 × 0 0, 3 × 0 0, 0 + 0 0 इज लेस देन 6। ये कंडीशन ट्रू है, ट्रू है, इसका मतलब ओरिजिन लाइज करेगा इस इनइक्वलिटीज में, क्लियर। तो ओरिजिन कहाँ है, ये इसके अंदर लाइज करेगा, तो ये रीजन ये नीचे की तरफ आ जाए, क्लियर। राइट डाउन प्लीज। इसी तरह इसका क्वेश्चन सेकंड भी इसी तरह से है, क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट पार्ट ये है, मॉड्यूलस ऑफ एक्स इज लेस देन इक्वल टू 3, क्लियर। इसमें भी बिल्कुल लाइक उसी तरीके से है, क्लियर, बिल्कुल वही कंडीशन है जो हम लोग कर चुके हैं। मॉड्यूलस ऑफ एक्स इज लेस देन इक्वल टू 3, इट मींस मॉड्यूलस ऑफ एक्स, क्लियर, एक्स की दोनों ही वैल्यूज लाइक करेगी, क्लियर, एक्स में दोनों ही वैल्यूज लाइज करेगी, मॉड्यूलस ऑफ एक्स इज लेस देन 3 और मॉड्यूलस ऑफ एक्स इज इक्वल टू 3, क्लियर, ओके। अब देखिए इसमें क्या है, मॉड्यूलस का मतलब है प्लस और माइनस दोनों वैल्यूज इसमें होती हैं, प्लस और माइनस दोनों वैल्यूज इसमें होती हैं, अर्थात पॉजिटिव वैल्यूज की इसके अंदर लाइज करती है और नेगेटिव वैल्यूज भी इसमें लाइज करती है। इट मीन्स माइनस ऑफ एक्स इज लेस देन 3, एक कंडीशन, क्लियर है। मॉड्यूलस ऑफ एक्स, इसका मतलब प्लस वैल्यू भी माइनस वैल्यू भी दोनों ही ये है, क्लियर। मॉड्यूलस ऑफ एक्स इज लेस देन 3, चलिए इतना कर लीजिए आप इसको, इसके बाद इसको नेक्स्ट टाइम देखते हैं क्योंकि ये लंबा जाएगा, क्लियर।